निशा। हाँ मधु, मैं विक्रम से प्यार करती हूँ और वो भी। चोट लगी है? या किसी ने काटा है? Let me see. अरे वाह, ये मार्क तो मेरा नहीं है, तो किसका है? अरे कुछ तो बोलो, बस यही कह दो कि मेरी सौतन का है। अच्छा मजा आएगा। हे कहीं ये सब नहीं, नहीं ऐसा नहीं हो सकता, कभी नहीं हो सकता। विकी विकी व्हाट्स रॉन्ग? कहीं ये झूठ सच तो नहीं है? झूठ बोलकर मैं उससे भी बड़ा गुनाह करूंगा। जब तुम शिमला में थी तो मुझसे एक बहुत बड़ी गलती हो गई। कौन है वो? निशा, डोंट टच मी।
कह चुका हूँ, मैंने एक बहुत बड़ी गलती की है। सुनने की कोई जरूरत नहीं है, मैंने तुम्हारी पूरी कहानी सुन ली है। प्लीज मधु, मेरे यकीन करो। मैं लेकिन क्यों, लेकिन क्यों, ये गलती क्यों हुई? अगर तुम्हारी दिल में खोटा होती तो ऐसा कभी नहीं होता। मधु, अगर मेरे दिल में खोट होती तो मैं तुम्हें सच सच क्यों बताता? एक पल भर की भूल के लिए मुझे इतनी बड़ी सजा मत दो। What? पल भर की भूल? तुम इसे पल भर की भूल कहते हो? विक्रम, विक्रम, जब मैं तुम्हारे साथ संभोग करती हूँ तो वो मेरे लिए सिर्फ संभोग ही नहीं बल्कि प्रेम देवता के चरणों में चढ़ाया हुआ वो भोग होता है। और आज ऐसा लगता है जैसे कुत्ती आकर उस भोग में मुंह डालकर छोटा करके चली गई हो, और इसकी जिम्मेदार तुम हो, सिर्फ तुम। और तुम चाहते हो कि मैं इसे पल भर की भूल समझकर तुम्हें माफ कर दूं? भूल जाओ, कभी नहीं, हरगिज नहीं। मधु, मेरा मन और तन अब भी तुम्हारा है, सिर्फ तुम्हारा। स्वीटहार्ट, मैं तुम्हारा दोस्त, प्रेमी और पति हूं। मैं तुम्हें, तुम्हारे शरीर को किसी औरत के साथ तो क्या, भगवान के साथ भी पाटने के लिए तैयार नहीं हूं। मधु, छोड़ दो मुझे। मधु प्लीज, डार्लिंग, तुमको भी नींद नहीं आ रही है ना? सुनो, ये फोन वोन बंद कर दो, तुमने मेरी जिंदगी हराम कर दी है। I love you. Leave me alone for God's sake.